नमस्कार आपण समस्त बरखा महापात्र चैनल को बहुत बहुत स्वागत। दर्शक बंधु शीत दिन में आपण थंडारू आपणकर थंडा काश कफ जर परी समस्या देखा जाए एवं काश केवल आपण को थंडा वाले होई न थाए। बहुत लोक को सुखिला काश होता है जमती तंटी धरक लगिगला तो काश होता है ना धर पानी पीउतिले पानी रे लगी पानीटा तंटी लगिगला तो से काश होता है। जन जनकर पेट गरम होइकी काश होता है नहले किछि एमती हेतु जो कि काश होता है जमी धुआं नाकर अधिका से जदि इनहेल करदे निश्वास नहीं गले ताहले तांकर काश होतिबो। तो यही सब काश बहुत साधारण होता है किंतु जेहेतु एबे कोविड-19 चली जदि किए छोट टिके ना काशुची समस्ते डरी जाउछन्ती काले से लोक को कोविड हैनी तो कोविडटा जनरली थंडा काश कफ ज्वर ता सहित आपनकर गला द्वारा छाती रे जंत्रणा निश्वास प्रश्वास नबारे असुविधा ये सब लक्षण जानिले आपण जानिबे कि आपन को कोविड ହେଇଛି। किंतु साधारण भाव में जदि आपनकर हल्का टिके नाक काश हो जाउची किंबा आपनकर तंटी धरी दउची ताहले ता पई कि केतेक घरोई उपचार अछि। आपण जदि एही घरोई उपचार करूचंदी ताहले आपनकर जो हल्का सुखिला काश होतिबो सेटा दूर हो जाए। आज आम आपण को 5टा एमती घरोई उपचार विषय कहबू जहाँ को आपण जदि करेंगे ताहले आपनकर छोट छोट काश निश्चित भल हम एवं संपूर्ण बड़ काश संपूर्ण भाव में दूर हो जिवो। ता सहित आपनकर रोग को बंद करिवार शक्ति जमती आमर इम्यून सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करिया मध्ये ये हेल्प करिथाए। ताले दर्शक बंधु आउ डेरी न करी चलंतु जानि नबा कि आम इम्यून सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करिवा पई सुखिला काश को दूर करिया पई कौन सब घरोई उपचार अछि। प्रथम होछि सखाळु जदि आपण खाली पेटरे हल्का उषुम पानी रे टिके नाकु महू पकाई पीबे ताहले सेटा आपनकर सुखिला काश दूर करिबो आपनकर इम्यून सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करिवारे हेल्प करिथाए एवं आपनकर पेट जनित विभिन्न प्रकार समस्या दूर होइताए। महू एथिरे पकेबार मुख्य कारण होछि कि महू रे बहुत मात्रा रे औषधीय गुण अछि जोटा आम स्वास्थ्य पे अत्यंत आवश्यक होइताए एवं सी आमर सुखिला काश दूर करिया पे बहुत सहाय्य करिताए। द्वितीय होची रसुण। रसुण रे अच्छी एंटी इन्फ्लामेटरी प्रॉपर्टी एंटी माइक्रोबियल प्रॉपर्टी एंटी बैक्टीरियल प्रॉपर्टी एवं एंटी फंगल प्रॉपर्टी ता सहित अच्छी एंटी वायरल प्रॉपर्टी जोटा आमर काश कफ ज्वर इत्यादि विभिन्न प्रकार गंभीर रोग को दूर करिबारे सहाय्य करिताए। आपण निज खाद्य खाइबा समय गोटे रु 2टा रसुण कुला खातु हेले सेटा आपनकर थंडा को काटिबो नहले आपनकर जदि खालीटारे काश होची ताहले ताकु दूर करताए एवं आपनकर स्वास्थ्य को ठीक रखिताए। द्वितीय जिनस होची आपण जदि रसुण को हल्का टिके नाकु गरम जगार टिके भाजी दउचंदी ना तेल ना घी पकईकरी ताहले ताकु मध्य जदि आपण राति सोइबा पूर्व खाइबे आपणकर जो सुखिला काश होतुवा सेटा संपूर्ण भाव में दूर हो जाए। किंतु जदि आपण गोटा सुखा होइतिबा रसुण को भाजिकी न खाई पारुचंदी ताहले आपण 4-5टा रसुण कुला नहीं जिबे ताकू आपण छोट छोट खंड करी काटी देबे ताकू आपण घी सहित भाजिकी जदि आपण प्रति खाद्य रे नौचंती ताहले सेटा आपणकर थंडा काश कफ जदपरी समस्या को दूर करिबारे सहाय्य करिताए। ता सहित आपणकर जदि सुखिला काश होछि ताहले आपण पाइनएप्पल खाई परिबे। पाइनएप्पल खाइबा द्वारा आपणकर जो सुखिला काश होतुवा सी दूर हब आपणकर तंटी रे जदि जंत्रणा अछि सी दूर हब एवं आपणकर खाद्य नली मध्य बहुत सुस्थ रही है आपनकर खाद्य बहुत भल भाव में हजम होता है। दर्शक बंधु मन रखिए आपण जमा भी हेले
पाइनएप्पल को डायरेक्ट फ्रिज रू काढ़ी खाइबे नहीं, ताको किसी समय बाहर रखिदेवे, सेटा हल्का टिके उषुम हो गला परे आपण ताको जदि खाउचंदी ताहले आपणकर निश्चित भाव में थंडा काश कफ जर परी समस्या संपूर्ण भाव में दूर हो जाए। नेक्स्ट जिनस होउची आपण जदि चाहिए ताहले छोट छोट खंड रसुण को घीरे मध्य भाजिकी खाई पारतांती। नेक्स्ट होउची आपण जदि राति रे उषुम क्षीर रे हलदी पकेकी पीबे ताहले आपणकर थंडा काश कफ जर पेट गरम आपणकर विभिन्न प्रकार मारात्मक रोग यही सब जिनस केबे हबनी। जेहेतु आयुर्वेद अनुଯାयी हलदी हूँ गोटे एमतिया खाद्य पदार्थ जोटा आमर स्वास्थ्य पे अत्यंत उपकारी होता है एवं आमर छोट रु छोट रोग दूर करने बहुत भल होता है। ता सहित आपण अदा मध्य व्यवहार करें। अदा को आपण मन रखिए अल्प समय पे कि व्यवहार करने दिन जाक जदि आपण अधिकरू अधिक मात्रा अदा व्यवहार करुचंती ताहले सेटा आपण स्वास्थ्य पे हानिकारक होता पारे। सेतिपाई कि आपण हल्का टिके अदा को छोट छोट खंड कर काटिदेव, तापरे आपण ताकू जदि खाली पेटरे खाइबे नहले ताकू जदि आपण सिझाइकी तार आपण रस काढ़ी किंबा तार जूस करके पिउचंदी नहले ताकू फुटाइला परे अदा चाहारे आपण महू मिसाइकी पिउचंदी ताले सेटा मध्ये आपणक पय अत्यंत उपकारी होता है। एवं ता सहित जदि आपणकर रस अदा खाया को इच्छा होनी ताहले आपण पुदीना पत्र मध्ये व्यवहार करें। पुदीना पत्र व्यवहार कले मध्ये आपणकर जो सुखिला काशर समस्या अच्छी सेटा दूर हो जिवो। ताहले दर्शक बंधु आपण जानीगले कि सुखिला काश थिले तापाई कि कौन सब घरोई उपचार अच्छी। आपण एई भितर कौन से गोटे किंबा दुईटा करंतु एवं आपण अनुभव आम सहित कमेंट सेक्शन में शेयर करंतु। आजिर वीडियो को शेष पर्यंत देखिए अनेक अनेक धन्यवाद। आपण सहित पुणी देखा अन्य एक नुआ वीडियो रे। सेत पर्यंत मते विदाय दियंतु। रहुची नमस्कार।